सब्सक्राइब करें डॉक्टर मासूम करीम चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें लेटेस्ट अपडेट के। हेलो व्यूअर, मैं डॉक्टर मासूम करीम, आपको मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे इन्फ्लुएंजा यानी सर्दी, खांसी, बुखार, जुकाम, सर दर्द, सांस लेने में दिक्कत, नाक से बहना, चीखे आना। तो दोस्तों, इस तरह की दिक्कत के लिए कौन सी मेडिसिन बेस्ट है, कौन सी मेडिसिन देना चाहिए, तो दोस्तों आज के वीडियो में हम उसी के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से कोरोना वायरस को लेके हम सारे लोग परेशान हैं। दोस्तों, एक ऐसे महामारी आ चुके हैं जो कि हम सारे लोग इस महामारी को लेके आपस में बहुत ही ज्यादा परेशान है, टेंशन में है कि हमें कहीं ना कहीं कोरोना वायरस तो नहीं लग जाए, हमें कोरोना वायरस की जो टच है वो ना लग जाए। तो हम सारे लोग इसको लेके परेशान हैं। हालांकि दोस्तों, कोरोना वायरस की जो लक्षण है, जो कि कोरोना वायरस होने से पहले आपको सर्दी, खांसी, बुखार, तेज बुखार, सर दर्द, सांस लेने में दिक्कत, तो इस तरह की परेशानियां देखने को मिलते हैं। लेकिन दोस्तों, ये परेशानियां इतना ज्यादा बढ़ गए हैं, अगर देखते हैं कि कोई हमारे मेडिकल स्टोर में आते हैं तो इस तरह की परेशानियां लेके आते हैं, तो बोलते हैं कि हमें कोरोना वायरस तो नहीं हो गए हैं, या देखते वो लोग घर में रहते, ट्रैवलिंग करते, बाहर जाते, तो चीखे आना लाजमी है, चीखे आते हैं, खांसी आते हैं। तो आपस में जो लोग बैठे रहते हैं वो शक करना शुरू कर देते हैं, वो भी मतलब शक की नजर में देखते हैं कि कहीं से कोरोना वायरस तो नहीं, ये दूर भागते। हालांकि एहतियात बरतना चाहिए, हर एक को मास्क पहनिए, आप साफ सुथरे रहिए, हाथ धोते रहिए, ये तो एहतियात बरतना ही चाहिए। लेकिन तो आपस में इतना डर बैठ गए हमारे अंदर कि सर्दी, खांसी, जुकाम है तो कोरोना वायरस है, तो बिल्कुल नहीं है दोस्तों। तो इस टाइम मौसम चेंज होते हैं, तो मौसम चेंज होने के कारण सर्दी, खांसी, बुखार देखी जाती है। लेकिन फिर भी दोस्तों, ताकि आपको इस तरह की दिक्कत ना हो, सर्दी, खांसी, बुखार, जुकाम इस टाइम ना हो, आप पहले से कैसे बच सकते हैं सर्दी, खांसी से, तो दोस्तों उसी के लिए आज के वीडियो में एक मेडिसिन आपको बताएंगे जो कि सर्दी, खांसी से आपको बिल्कुल बचा सकते हैं। कोई परेशान होने की बात नहीं, ये मेडिसिन आप अपने घर में रखिए। अब बच्चे से लेके बूढ़े, जवान सब इस मेडिसिन को उपयोग कर सकते हैं और सर्दी, खांसी, जुकाम से अपने आप को बिल्कुल हिफाजत कर सकते हैं। तो दोस्तों, हम उस मेडिसिन के बारे में बात करें उससे पहले आपसे हम रिक्वेस्ट करते हैं, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए और बाजू में देखने वाले बेल की घंटी को जरूर दबाइए ताकि आगे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आज के वीडियो में हम जिस मेडिसिन के बारे में हम बात करेंगे वो कोरोना वायरस से मिली जुली लक्षण इसमें पाए जाते हैं। हालांकि दोस्तों, ये कोरोना वायरस की मेडिसिन नहीं है। आपको अगर इस तरह की दिक्कतें बहुत ज्यादा हो रही तो आप जल्दी डॉक्टर के पास जाइए और डॉक्टर की सलाह लेके आप मेडिसिन लिया कीजिए। हालांकि दोस्तों, ये इन्फ्लुएंजा, सर्दी, खांसी, जुकाम, सर दर्द या तेज बुखार से आपको बचा सकते हैं। वो मेडिसिन है दोस्तों R6। दोस्तों, R6 में कोरोना वायरस से जो मिले जुले सिम्टम्स, जो लक्षण मिलते हैं, वो R6 में सारे गुण मौजूद हैं। यानी अगर आपको तेज बुखार, सर दर्द, चीखे आना, खांसी, बदन दर्द, या देखते हैं कि सांस लेने, सांस छोड़ने में दिक्कत है, तो दोस्तों इस तरह की दिक्कत से आपको बचाएंगे ये R6, जो कि दोस्तों ये R6 आपको इन्फ्लुएंजा, सर्दी, खांसी, जुकाम से बचाने के लिए। हालांकि दोस्तों, इस मेडिसिन को हम कोरोना वायरस के लिए कतई रिकमेंड नहीं करते हैं। हालांकि अगर आपको इन्फ्लुएंजा, सर्दी, खांसी, जुकाम, तेज बुखार की दिक्कतें होते हैं तो दोस्तों आप इस मेडिसिन को उपयोग कर सकते हैं। बचने के लिए आप अगर एहतियात बरतेंगे, अगर आपने फैमिली की ख्याल रखेंगे, आपस में जो सर्दी, खांसी, चीखे जो तेजी से फैल रहे इस टाइम, उससे अगर आप बचना चाहते हैं तो R6 आपके लिए काफी बेहतर काम करेंगे। तो R6 होम्योपैथी मेडिसिन एक जर्मनी मेडिसिन है। तो दोस्तों, इस मेडिसिन की गुण भी बहुत अच्छे हैं, यानी ये फायदा भी बहुत अच्छे करते हैं। तो दोस्तों, बात करेंगे इस मेडिसिन की कैसे लेने की तरीका होते हैं, कैसे आप इस मेडिसिन को उपयोग करेंगे। घर में बच्चे हैं तो बच्चे कितने ड्रॉप लेंगे, अगर आप जवान है कितने लेंगे, मतलब ओल्ड एज की लोग रहते हैं तो वो कितने ड्रॉप ले सकते हैं। दोस्तों, अगर आप बच्चे को देना चाहते हैं, लगभग देखते हैं कि बच्चे की उम्र है लगभग 13 साल से नीचे है, तो 13 साल के नीचे के बच्चे को आप 5 to 7 ड्रॉप दे सकते हैं, थोड़ा सा पानी के साथ मिला
मिला के दिन में 3 बार दीजिए या 4 बार भी आप इस मेडिसिन को उपयोग कर सकते हैं। अगर 13 साल के ऊपर के हैं तो दोस्तों 13 साल के ऊपर के लोगों के लिए आप 10 से 15 बूंद इस मेडिसिन को दे सकते हैं। आप जवान है या ओल्ड एज के लोग इस मेडिसिन को लेना चाहते हैं तो तब भी 15 ड्रॉप्स ही इस मेडिसिन को लिया जाते हैं। तो इस मेडिसिन को दिन में 4 बार ही लिया जाते हैं। अगर आपको इन्फ्लुएंजा, सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार की दिक्कत है तो आपको जल्दी राहत मिल सकते इस मेडिसिन लेने के कारण। अगर आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत है आप डॉक्टर के पास जाइए, उससे सलाह लीजिए कौन सी मेडिसिन बेस्ट है, आप बिल्कुल वो मेडिसिन उपयोग करें। तो दोस्तों ये मेडिसिन जो आते हैं इस मेडिसिन की कीमत है 235 रुपये, 235 रुपीज़ में आपको ये मेडिसिन मिल जाते हैं। अगर आप चाहें तो हमारे मेडिकल स्टोर से मंगवा सकते हैं या नज़दीकी होम्योपैथी मेडिकल स्टोर से भी आप इस मेडिसिन को खरीद सकते हैं। फिर भी आपसे गुजारिश करेंगे कि आप साफ सुथरा रहिए, अपने फैमिली की ख्याल रखिए, किसी को कोई भी प्रकार की इस टाइम बीमारी नहीं होना चाहिए। जब भी कोई बीमारी हो तो आप तुरंत डॉक्टर की सलाह लिया कीजिए। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को जरूर लाइक करिए, साथ साथ दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश और मस्त रहिए।